नातिया क्वीन। बॉलीवुड एक्टर अक्षय कुमार इन दिनों अपनी फिल्म केसरी का जमकर प्रमोशन कर रहे हैं। फिल्म को हिट कराने के लिए खिलाड़ी कुमार हर वो काम कर रहे हैं जिससे ज्यादा से ज्यादा लोग इस फिल्म को देखने थिएटर्स में आए। वहीं अब लीजिए, खिलाड़ी कुमार ने अपने एक और नए प्रोजेक्ट का खुलासा कर दिया है। दरअसल खिलाड़ी कुमार ने ये कंफर्म कर दिया है कि वो यशराज फिल्म की हिस्टोरिकल ड्रामा फिल्म पृथ्वीराज चौहान में काम करने वाले हैं। हाल ही में केसरी के प्रमोशन के दौरान अपनी नई फिल्म के बारे में बात करते हुए अक्षय ने कहा कि आई एम डूइंग टू कंटिन्यूस एक्शन मूवीज, लाइक केसरी इज एन एक्शन मूवी, देन आई एम स्टार्टिंग रोहित शेट्टीज एक्शन मूवी, देन आई एम स्टार्टिंग पृथ्वीराज दैट इज अनदर एक्शन वॉर मूवी, इट इज गुड। तो देखा आपने, अक्षय केसरी के बाद एक और एक्शन वॉर फिल्म में नजर आने वाले हैं। खबरों की माने तो फिल्म की ऑफिशियल अनाउंसमेंट अप्रैल तक की जा सकती है। कहा जा रहा है कि यशराज फिल्म के बैनर तले बनने जा रही इस फिल्म को चंद्र प्रकाश द्विवेदी डायरेक्ट करने वाले हैं। ये फिल्म इस साल के अंत तक फ्लोर पर आएगी और साल 2021 में रिलीज होगी। बता दें कि अक्षय इन दिनों बैक टू बैक फिल्मों में काम कर रहे हैं। केसरी के बाद मिशन मंगल, गुड न्यूज और हाउसफुल 4 जैसी फिल्में भी इस साल रिलीज होने वाली है। वैसे कहना गलत नहीं होगा कि केसरी के रिलीज से पहले ही अक्षय ने एक और बड़ा धमाका कर दिया है। बात करें केसरी की तो ये फिल्म 21 मार्च को थिएटर्स पर रिलीज हो रही है। वैसे आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके जरूर बताएं। थैंक यू सो मच फॉर कमिंग फ्रॉम योर वेडिंग, मींस अ लॉट। मिडवे थ्रू योर ओन शादी यू डिसाइडेड टू डू दिस फॉर अस, दैट्स रियली लवली। थैंक यू सो मच, थैंक यू। दैट वाज बाय द वे अ जोक, शी इज नॉट गेटिंग मैरिड। Pariniti, thank you so much for agreeing to be a part of our beautiful narrative. And as I said, you are the smile of the film and also a beautiful tear. And I think every time I see you, there is a smile on my face. And I hope you enjoyed the journey. What do you have to say to us today? I've been saying this a lot in the last 2-3 days since we've been promoting the film. That Kesari was that film where I did not think about the usual silly things like स्क्रीन टाइम एंड रोल एंड क्या करना चाहिए, क्या होना चाहिए या नहीं। आई रिमेंबर व्हेन करण कॉल्ड मी टू द ऑफिस, ही टोल्ड मी द वन लाइनर ऑफ दिस फिल्म एंड ही प्लेड आर लव सॉन्ग दैट वी आर गोइंग टू हैव इन द फिल्म, एंड आई सेड येस इंस्टेंटली। आई डिडंट इवन हैव अ फुल नरेशन और एनीथिंग, बट आई न्यू दैट ऑल दीज जीनियसेस वर मेकिंग एन अमेजिंग फिल्म एंड आई जस्ट वॉन्टेड टू बी a part of that film so that 50 years from now I can just say that I was a part of Kesari. That's it. I'm so happy. I told Anurag sir jo bhi picture bana rahe ho, I'll be a tree in the background, it's okay, I just want to be a part of it. So thank you so much Karan, Anurag sir, Akshay sir for making me a small part of this film, because like you said, when you were watching me, if you're feeling a smile, I was smiling throughout every day when I went on set and I put that dupatta on my head. I felt like the character and I was my happiest and it's also been my biggest learning, so thank you. And ab main apni shaadi mein wapas ja sakti hoon. Bilkul bilkul, thank you Pariniti, thank you for that. Now there are so many forces that have come together. There's of course, I would say, the supremely talented Anurag and all of us, Escape of Good Films and Azure Entertainment, Z Studios, all of us have come together to make Kesari. But there is only one indispensable factor and force of Kesari. Like, if he had not agreed to do the film, this film would not have seen the light of day and nobody should have made this film. If there was any one actor of Indian cinema who should have portrayed the part of Ishar Singh, it was this man. There was nobody else who can play what he did and has done eventually what he has done, tirelessly, passionately, and with so much heart that there is no more heart left. Please welcome the biggest force of Kesari, Akshay Kumar. Yay! Akshay, having known you for very many years and you know worked with you through the process of making Kesari, ye main daave ke sath keh sakta hu ki this film is very close to your heart. It's more than just a film release, it's more than just its box office potential, it's more than just you know, the fact that we are in this business of telling stories. For you, I think this has been an emotional experience and a heartfelt one. Am I right in saying absolutely that? Absolutely right. Yeah, so would you share with us and of course all the people who love you about your journey on the film and what you feel like today? See, Karan, main aapko bataun ki main kuch apne sawal leke aaya hu.
अगर मैं अभी ही सब कुछ बता दूंगा तो फिर जब ये लोग सवाल करेंगे मेरे पास जवाब नहीं होगा. So, तो इनसे पूछ ले. हाँ, मैं समझता हूँ कि काफ़ी सबने बहुत सारी चीज़ें बोली. अगर मैं भी वही सब कुछ बोलना शुरू कर दूंगा तो फिर मैं आई विल बी रिपीटिंग माई सेल्फ. तो मैं यही सबसे दरख्वास्त करूँगा कि हम सब बैठ जाते हैं और इनको देते हैं क्वेश्चन करने के लिए. आई थिंक दैट बी वेरी गुड बिकॉज आप लोगों ने भी ऐसे ही कुछ क्वेश्चन पूछना है तो उसका जवाब मैं फिर वापस दे रहा होगा. सो लेट्स जस्ट स्टार्ट. Ladies and gentlemen, we're opening the house to questions related to the film, of course. Please feel free to ask us anything, and I say that again with a deep amount of respect related to our film. Hi, Akshay, Jyoti from Big FM. मेरा सवाल ये है, जी, आपके सामने है. जी, मेरा सवाल ये है कि फिल्म काफ़ी जो ट्रेलर्स है लोगों को काफ़ी पसंद आ रहा है, लेकिन आपके लिए पर्सनली कितना इमोशनली और फिजिकली कितना चैलेंजिंग था और कितना ड्रेनिंग था पूरा सिचुएशन जब आप लोग पिक्चराइजेशन कर रहे थे? ओके, सो मेरे लिए चैलेंजिंग बिल्कुल नहीं था क्योंकि रिसर्च और ये सारी चीज़ें जो थी वो मेरे डायरेक्टर ने सब कुछ करके रखा था और मतलब हर सवाल का जवाब इनके पास था. करीबन एक सवा साल से ये कहानी पे काम कर रहे थे, लिख रहे थे, रिसर्च कर रहे थे और कई बार ये पंजाब भी गए हैं पता करने के लिए काफ़ी चीज़ें और सब चीज़ों का उत्तर यही लेके आए. तो मैं कहूँगा कि जो चैलेंजिंग और रिसर्च पार्ट था वो इन्होंने मेरा संभाल लिया था. बाकी जहाँ रही ये फिल्म की बात, ये फिल्म मेरे लिए बहुत ही एक इमोशनल जर्नी रही है. मेरे पिताजी भी सोल्जर थे, आर्मी में थे और ये भी एक कहानी उन सोल्जरों की है. मैं जब ये फिल्म कर रहा था तो मुझे बहुत अंदरूनी किस्म की अंदर से ही बहुत बहुत फील आती थी और ऐसी ऐसी चीज़ें हैं इस फिल्म के अंदर जो कि मतलब मैं विश्वास नहीं कर सकता कि लोग ऐसे भी होते हैं. मतलब आप इमेजिन कर सकते हैं कि 21 सिख, 21 सरदार एक फोर्ट के अंदर हैं और उनको पता है कि बाहर 10,000 लोग खड़े हैं उन्हें मारने के लिए. मौत तो निश्चित है लेकिन फिर भी अपने अपने कंट्री के लिए, अपने देश के लिए, अपने ऑनर के लिए, अपने गुरुओं के लिए ये लोग लड़े. ये लोग लड़े जानते हुए कि क्या होने वाला है और ऐसा लड़े कि आज अगर गूगल में आप गूगल में डालो कि सबसे पांच सबसे बड़ी बैटल कौन सी है तो हमारा नंबर 2 पे आता है. ऐसा लड़े ये लोग कि पूरी दुनिया याद रखती है. मैं बस दुख तो इस बात का है कि ब्रिटिश जो है दे सेलिब्रेट सारागिड़ी डे बट हमारे यहाँ इतिहास के पन्नों में ये कहीं खो गई. इसके बारे में ज़्यादा लोग नहीं जानते. लेकिन मैं तो यही चाहूँगा और दरख्वास्त करूँगा कि जितने भी माँ बाप हैं अपने बच्चों को ये फिल्म ज़रूर दिखाएं क्योंकि ये एक एडुकेशनल फिल्म भी है, इतिहास वाली फिल्म है और सच्ची कहानी है. सिर्फ हम इतना प्रभावित हो जाते हैं जब हम 300 जैसी एक फिल्म देखते हैं, हम सोचते हैं क्या फिल्म बनाई है, जबकि वो फिल्म आप सभी जानते हैं कि एक फिक्टिशियस फिल्म है लेकिन बहुत अच्छी बनाई. लेकिन ये तो रियल फिल्म है, ये तो रियल लोग थे, ऐसे लोग रियल थे. तो बहुत ही एक आई कैन जस्ट टेल यू बहुत फील वाली रही है. और ख़ास करके जब इन्होंने मेरे डायरेक्टर ने मुझसे वो लास्ट के 15-20 मिनट जो फिल्म के अंदर है वो जो करवाया है और ये ख़ास करके गाना ये लास्ट में आता है, एक वो वाली जर्नी है जब एक सोल्जर को गोली लगती है और उसके पास करीबन 30 या 35 या 40 सेकंड होते हैं, मृत्यु के एकदम नज़दीक आ चुका है, वो क्या सोचता है. वो 35 सेकंड के अंदर उसके अंदर वो सारी जो उसकी कथा होती है जो बचपन से उसके गुजरी है, माँ बाप से लेके बीवी बच्चे से सब आ जाते हैं. सो ये बहुत ही इमोशनल जर्नी रही है. ये आप जब पिक्चर देखोगे आप खुद ही महसूस करोगे. बस आप लोगों से यही दरख्वास्त है कि आप ज़रूर ये लिखें कि मैं चाहूँगा कि इस फिल्म को
बच्चे जरूर देखें, यूथ शुड वॉच इट बिकॉज इट्स अ लॉट ऑफ लर्निंग प्रोसेस इन दिस फिल्म विच इज अ रियल थिंग.